भारत की 3 सबसे तेज चलने वाली राजधानी ट्रेन। नंबर 3 पर है सियालदह राजधानी एक्सप्रेस। यह ट्रेन सियालदह से न्यू दिल्ली के बीच चलती है, जो 1457 किलोमीटर का सफर 17 घंटे 40 मिनट में पूरा करती है और इस ट्रेन की मैक्सिमम स्पीड 85 किलोमीटर पर आवर है। नंबर 2 पर है हावड़ा राजधानी एक्सप्रेस। यह इंडिया की सबसे पहली राजधानी ट्रेन है जिसे हावड़ा से न्यू दिल्ली तक चलाया जाता है, जो 1450 किलोमीटर का सफर 17 घंटों में पूरा करती है और इस ट्रेन की मैक्सिमम स्पीड 87 किलोमीटर पर आवर है। नंबर 1 को जानने से पहले वीडियो को एक लाइक कर देना, नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। मुंबई राजधानी